आपका हार्दिक स्वागत है। ओम मन्ना हाईटेक ऑनलाइन बुकिंग कार वाश बलडोज पर अभी आप देख सकते हैं पिकअप की वॉशिंग हो रही है। यहाँ पर किस तरह से पिकअप पानी मारने के बाद चमक रही है। कुंजन मोटर्स है, देख सकते हैं गाड़ी के नंबर। तो ये जो हमारे कस्टमर हैं मुंशी जी, ये हैं गाड़ी के ड्राइवर। अब ये वीडियो बनाएंगे, मैं आपको दिखाता हूँ एक क्विक सर्विस जो की जाती है ओम मन्ना हाईटेक कार वाश पर। तो गेट इंस्टेंट डिस्काउंट ऑल अलग काइंड ऑफ सर्विस। तो प्लीज विजिट सून। आई एम वेटिंग यू माय डियर फ्रेंड। माय कॉन्टैक्ट नंबर 8824040394। और आप मुझे फॉलो कर सकते हैं ट्विटर, इंस्टाग्राम, फेसबुक और यूट्यूब पे मेरा चैनल है ओम मन्ना हाइड्रोलिक सर्विस स्टेशन के नाम से। वहाँ पे अपनी ये वीडियो देख सकते हैं आप। और गूगल मैप पे लोकेशन ओम मन्ना हाईटेक ऑनलाइन बुकिंग कार वाश से सर्च करेंगे तो वहाँ से भी आप आ सकते हैं। अगर आप अलवर की तरफ से आ रहे हैं तो सोडावास से 5 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है आपका ओम मन्ना हाईटेक कार वाशिंग। यहाँ क्विक सर्विस, इफिशिएंट वर्क देख सकते हैं आप। ये पिकअप जो कि रेगुलर रूप से मेरे पास धुलने के लिए आती है। यहाँ पर फर्स्ट मोरल है मेरा कस्टमर सेटिस्फैक्शन, देन आई एम वर्क यू। सो प्लीज विजिट सून। आई एम वेटिंग यू माय डियर फ्रेंड एंड लाइक एंड शेयर कमेंट माय वीडियो। तो अभी आप देखेंगे इस पिकअप की ऑटोमेटिक आधुनिक तकनीकी के द्वारा किस तरह से शैम्पू वाश मैं करता हूँ। अभी भाई साहब मुंशी जी जो खड़े हैं मेरे दोस्त, अभी आपको वीडियो बनाएंगे, मैं आपको दिखाता हूँ। आप देख सकते हैं किस तरह से गाड़ी ब्राइटनेस मार रही है। गाड़ी ऐसे लगे लुकिंग आर जैसे गाड़ी में सोलो गिर गई हो। देख सकते हैं अंदर तक बीच तक जाता है। इस तरह से आधुनिक तकनीकी एक बलडोज छोटे से गांव में वर्ल्ड का नहीं बोलूँगा, इंडिया का पहला ऐसा सर्विस स्टेशन है जहाँ पर ऑटोमेटिक रूप से गाड़ियों की वॉशिंग होती है और ऑनलाइन अपना कीमती समय बता सकते हैं आप। एक क्विक सर्विस देख सकते हैं, वर्क देख सकते हैं किस तरह से गाड़ी पूरी ब्राइटनेस देख सकते हैं। ऐसा लग रहा है गाड़ी लुकिंग अबाउट दैट योर माय डियर फ्रेंड विद माय कमेंट फेसबुक पे, इंस्टाग्राम। गाड़ी को लुक करके देख सकते हैं। लुकिंग आज रोशन लग रही है गाड़ी, दिखने में कितनी सुंदर है। दुल्हन की तरह सजा दिया है गाड़ी को, देख सकते हैं आप। देख सकते हैं गाड़ी की बाइक नीचे ही देख सकते हैं। अंदर तक शैम्पू वाश जो आप देख रहे हैं। तो ये खासियत है ओम मन्ना हाईटेक कार वाश बलडोज की। आप भी यहाँ आकर अपनी गाड़ी को ऑटोमेटिक मशीन के द्वारा वॉश करवा सकते हैं। सो प्लीज विजिट सून। आई एम वेटिंग यू माय डियर फ्रेंड। माय कॉन्टैक्ट नंबर 88 चला मैं क्या देख सकते हैं बाइक की ऑटोमेटिक मशीन के द्वारा पूरी ब्राइटनेस देख सकते हैं आप। इस तरह से यहाँ पर इसी साइड की वर्क इस तरह से जो आप कपड़े मार फेसबुक से अपॉइंट लेके बुकिंग करवा के मात्र 30 मिनट के अंदर आपकी गाड़ी की वॉश करवा सकते हैं। यहाँ पर रीजनेबल प्राइस है, मात्र 300 रुपीज। 300 रुपीज के अंदर आपको वॉशिंग विथ पॉलिश अंदर का शैम्पू वॉश जो कि एक हाफ क्लीनिंग में करता हूँ, वो 800 रुपये का काम यहाँ पर 300 रुपये में किया जाता है। उसमें भी नोट एक, उसमें भी जो कस्टमर इंस्टाग्राम, फेसबुक या ट्विटर या मेरे अकाउंट से अपॉइंटमेंट लेके आता है उसको ओम मन्ना हाइड्रोलिक की तरफ से 50 रुपए का दोस्तों डिस्काउंट दिया जाता है। सो प्लीज विजिट सून। आई एम वेटिंग यू। प्लीज वॉच माय वीडियो। अभी बात करवाता हूँ मैं मुंशी जी से जिनकी गाड़ी अभी वॉश हुई थी। उनको पूछते हैं, प्लीज टेल मी व्हाट आर यू थिंकिंग अबाउट दिस टाइम योर गाड़ी इज वॉशिंग ऑन ऑटोमेटिक मशीन। सो आई मीट यू मिस्टर मुंशी जी, आप बताइए आपकी गाड़ी वॉश हुई ऑटोमेटिक मशीन के द्वारा तो आपको कैसी फीलिंग आ रही है? जैसे नई गाड़ी होती है। तो देख सकते हैं आप किस तरह से मुंशी जी सेटिस्फाई हैं ओम मन्ना हाईटेक कार वाश से।
और यहाँ पर इफिशिएंट बंदे लगे हुए हैं, देखो किस तरह से गाड़ियों की वॉश कर रहे हैं ऑटोमेटिक मशीन के द्वारा। काफी अच्छा इफिशिएंट मैन पावर है, तो आप भी अपनी गाड़ी की वॉशिंग करवा सकते हैं।